બે કોમના બે જૂથ સામ સામે આવી ગયા અને પથ્થરમારાની ઘટના બાદ સુરત પોલીસ દોડતી થઈ હતી અને પોલીસ દ્વારા મામલે મોટી કાર્યવાહી પણ હાથ ધરી હતી જેમાં પથ્થરમારા કરનારા જે હાલ સત્ય હોય એટલા આરોપીઓની ધરપકડ કરાઈ હોવાની વાત પોલીસ દ્વારા કરવામાં આવી રહી છે તેના ઘટનાને લઈને જમીયતે ઉલમાએ હિન્દ દ્વારા આ મામલે પોલીસ સામે આરોપ લગાવ્યા છે જેમાં સત્યાવીસ જેટલા જે લોકોની ધરપકડ કરવામાં આવી છે તે નિર્દોષ હોવાની વાત પણ જમીયત ઓલમાય હિંદ દ્વારા કહેવામાં આવી રહી છે અને આ એક તરફી કાર્યવાહી હોવાની વાત પણ તેમણે કરી છે અને આ મામલે તેમણે જિલ્લા કલેક્ટરને આવેદનપત્ર પાઠવીને આમાં નિષ્પક્ષ અને તટસ્થ તપાસ કરવામાં આવે તે પ્રકારની માંગ પણ કરી છે પહેલાં તો શું કહી રહ્યા છે જમીયતે ઓલમાય હિંદના સેક્રેટરી ઇસ્માઈલ મેમણ તે લો घटना तो रविवार को नौतीस बजे छोटा सा बना हुआ बच्चों का आपस में झगड़ा हुआ उसमें लोग ने आपस में पत्थर मारा तो पत्थर गणपति को पिंडालों को लगा उस उसमें उसने बच्चे को रिश्ता भी बिठा दिया ने प्री प्लानिंग के तौर पर उस घटना को बड़ा किया गया बच्चों को पकड़ भी लिया कौन बच्चे है सामने हैं उनको मारते मारते ले भी गए पुलिस स्टेशन तो मानना वही रफा दफा हो जाता बच्चों को उसकी सज़ा उसके अतबार से मिलनी चाहिए फिर इस मामले को बड़ा करना उसका मैसेज वायरल करना और थोड़ी ही देर में हजारों का टोला जमा हो जाना अंदर हमारे महल्ले के कोई हमारे हिंदू भाई नहीं थे ये बाहर से आए हुए थे तो प्री प्लानिंग तो अभी मैसेज वायरल करने वाला कौन ये कौमी शरूफ़ में कौमी दंगा खड़ा करने का ये प्लानिंग बनाने वाला कौन इसके पीछे क्या मकसद है कौन सा लाभ खाटना चाहते हैं क्या उसके लिए कोई चुटनी में कोई लाभ हिंदू मुस्लिम का लेना चाहते हैं कुछ सेवा करनी पी पा रही है बीजेपी तो उसको बताना चाहते हैं कि हम इस तरह हिंदू मुस्लिम करके हम वोट ले लेवे तो क्या इसका मकसद है तो ये मकसद यही अंदर छुपा हुआ था कि कौमी दोनों जो पत्थर मारा पहले पत्थर मारा गैर मुस्लिम की तरफ से शुरुआत हुआ जो सब जो जोश में थे हज़ारों का मजमा था उनके ताकत थी पुलिस साथ में उनकी थी तो उस सूरत में दूसरा पत्थर जवाब में हुआ तो दोनों तरफ पत्थर मारा हुए तथा जितने भी कौमी राइट हुए हैं तो दोनों तरफ के पच्चीस पच्चीस आदमी को पकड़ा गया है ताकि दोनों की हिम्मत टूटे और पुलिस का डर हो और खौफ बैठे लेकिन एक ही तरफ से लग तमाम लोगों को पकड़ा गया है हमने वो एविडेंस पाइन ड्राइव में पेश किए जिसमें हमारे जो गैर मुस्लिम भाई भी पत्थर मारा कर रहे हैं उनके लिबास से उनकी साल से उनके हाथ पे राखड़ी बंधी पता चल रहा है कि कौन पत्थर मारा कर रहा है हमारी गाड़ियाँ जला गई रिक्शा के कांत तोड़े गए तो ये सब एक भी गैर मुस्लिम हमारे मुस्लिम भाई की गाड़ी जलाई हो उनका कोई नुकसान किया हो तो प्रूफ करें वो हम प्रूव करने जगह सब हमारा ही नुकसान हुआ और पकड़ा भी हमारे लोगों को कई तरफ की कार्रवाई हो रही है बहुत गलत मैसेज जा रहा है इससे आइंदा और दंगे बढ़ने का अंदेशा है हम चाहे सूर्य शांति बनी रहें तो दोनों तरफ जो भी मुजरिम हो एविडेंस के आधार पर शंका के आधार पर नहीं कि यहाँ से पत्थर आया नहीं ये लोग कहते हैं कि यहाँ से मारा नहीं एविडेंस के तौर पर जो कार्य हो वो मुजरिम को सज़ा होनी चाहिए बेगुनाह को छोड़ना चाहिए ये बात रजू करने के हम आए थे और हमने आवेदन पत्र भी दिया है और एविडेंस के तौर पर पेन ड्राइव भी हमने पेश की है अभी तक तो जिस तरह से कार्रवाई हुई क्या लग है? लगता है आपको कार्रवाई ऐसे लगता है कि एक तरह ही तरफ कार्रवाई हुई है इंसाफ हमको मिला नहीं है और रातों रात खाली एक बड़ी ही बात कर दी कि सूरज उठने उठने से पहले हम पत्थरबाजों को पकड़ लेंगे तो पुलिस ने अमल करने के लिए सूरज उठने पहले बताना पड़ेगा और तो जिसको उसको जो है उसको पकड़ के यहाँ तक कि हमारे अंदर से राजावाड़ी के अंदर वहाँ तो पत्थर आने की शक्यता भी नहीं है फिर से सुबह वहाँ मदरसा है वहाँ भी उस्तादों को उठा के ले जाने लगे तो बता ये तो मौलाना है तो कुछ कर दें तो छोड़ दो ये दाढ़ी वाले बुजुर्ग हकीम साहब हैं उनकी पाँसठ साल की उम्र है उसको पकड़ के ले जाने लगे कि साहेब बार बुलाते हैं तुम आओ तो उसको ही बताइए बुजुर्ग इनको छोड़ दो मैंने कहा क्या मेरा जुर्म किया है तब उनको छोड़ा है तो अंदर आके भी पकड़ रहे थे पता चला पकड़ने अंधा धुनी बिल्कुल आंख बन के जिसको आया उसको दरवाजा तोड़ के पकड़ा है न पुलिस का लिबास है न प्लेट लगी हुई है प्लेट हमको के पुलिस भी है कि नहीं तो और कोई किसी को किसी, किसी तंजीम के आदमी है આતા હતા જમીયતે ઉલ્માય હિંદના સેક્રેટરી ઇસ્માઈલ મેમણ તેમના દ્વારા આ મામલે જે નાના બાળકોથી શરૂ થયેલો આ વિવાદ છે તેણે ઉગ્ર સ્વરૂપ ધારણ કર્યું હતું અને એટલું જ નહીં આને તેમણે પ્રી પ્લાન પણ ગણાવ્યું છે આગામી સમયમાં ઇલેક્શન પણ આવવાના છે ને તેને ધ્યાનમાં રાખીને હિન્દુ મુસ્લિમને લડાવવાના પ્રયાસો થઈ રહ્યા છે તે પ્રકારનું નિવેદન પણ તેમના દ્વારા આપવામાં આવ્યું છે સાથે જ ગુજરાતના ગૃહ રાજ્યમંત્રી હર્ષ સંઘવી દ્વારા એક નિવેદન આપવામાં આવ્યું હતું કે જે કોઈ પણ આરોપીઓએ પથ્થરમારો કર્યો હશે તેમને સૂરજ ઉગે તે પહેલાં તમામની ધરપકડ કરી લેવામાં આવશે તેમાં જે ઇસ્માયલ મેમણ છે તેમનું કહેવું છે કે સુ પોલીસે પોતાનો ટાર્ગેટ પૂરો કરવા માટે નિર્દોષ લોકોની ધરપકડ કરી છે તેમને ઘરોમાં ઘૂસી ઘૂસીને તેમના ઘરોના તાળા તોડી તોડીને પકડીને લઈ ગયા છે અને આને જ કારણે હવે વિવાદ છે તે વધુ વખર્યો છે